वेलकम डियर स्टूडेंट्स, एनसीईआरटी 9th साइंस बुक चैप्टर नंबर 15, इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज. एंड वी आर गोइंग टू डू 3 क्वेश्चंस फ्रॉम इनसाइड द चैप्टर कॉल्ड इन टेक्स्ट क्वेश्चंस. सो पेज नंबर 208 हैज गॉट ओनली वन क्वेश्चन एंड ऑन पेज नंबर 209 देर आर 2 क्वेश्चंस. सो लिसन केयरफुली टू द वीडियो एंड pause the video when required and note down the answers, and later on make sure you practice writing all these answers on your own as well. So let's get started. So question number 1 is, bachcho, which of the following conditions will give the most benefits? The 3 combination of conditions are given and they are asking ki which combination is the most beneficial and why. So one is, farmers use high quality seeds but they do not adopt the irrigation, balki pani jada dena sinjai, or use fertilizer. They don't use fertilizer but they use only high quality seeds. Second is, farmers use ordinary seeds, they don't use high quality seeds, balki ordinary seed vart rahe hain, then they adopt irrigation and fertilizers. Third is, farmers use quality seeds, adopt irrigation, use fertilizer and also use crop protection measures. Bachcho, it's a very common sensical question कि ऑप्शन सी इज द बेस्ट. ठीक है, सो देर इज नो डाउट अबाउट इट, बट वी विल गिव सम एक्सप्लेनेशन ऑल्सो टू द आंसर. सो ऑप्शन सी विल गिव द मोस्ट बेनिफिट्स बिकॉज ऑफ द कंबाइंड रोल ऑफ ऑल द फैक्टर्स. मतलब ईच फैक्टर विल कॉन्ट्रीब्यूट टू इम्प्रूविंग द हार्वेस्ट. किस तरह? हाई क्वालिटी सीड्स एंड इरीगेशन कैन इंक्रीज द एक्सपेक्टेड यील्ड्स ऑफ एनी क्रॉप. अगर बीज वधिया क्वालिटी के होंगे, इरीगेशन अच्छा होएगा, तो नेचुरली जो हार्वेस्ट हैगी है वो काफ़ी वधिया होएगी. सेकेंड, फर्टिलाइजर सप्लाई नाइट्रोजन, फॉस्फोरस एंड पोटेशियम एंड इंश्योर गुड वेजिटेटिव ग्रोथ. क्योंकि न्यूट्रिएंट्स से चाहिए है ने, सो इफ द सॉइल इज लैकिंग इन सम ऑफ दिस न्यूट्रिएंट्स, देन दैट विल बी कंपनसेटेड विद बाय द फर्टिलाइजर्स. दे बिकॉज दे सप्लाई नाइट्रोजन, फॉस्फोरस एंड पोटेशियम विच आर वेरी इसेंशियल मिनरल्स. ठीक है, अगली गल, क्रॉप प्रोटेक्शन, बिकॉज क्रॉप हैज़ टू बी प्रोटेक्टेड ऑल्सो. Crop protection measures not only prevent crop loss, they prevent the crop loss, but also yield good harvest. So, ऐसे बड़ा बच्चों common sense वाला question सिगा. Only thing is that we have to learn these few lines to supplement the choice chosen with the explanation. ठीक है? उन आगे बच्चों page number 209 the first question, why should preventive measures and biological control methods be preferred for protecting the crops? Crops nu bachan layi, surakhya karan layi, faslan di preventive measure lene chahide ne ik te. Dooja, biological control, not the chemical control. Theek hai, why is it important? So eda isra answer hai bachyo, preventive measures and biological control methods should be preferred kade layi for protecting crops because these methods are healthy and environment friendly. As sehatmand again for the surroundings as well as for our health and the plant health, and also environment friendly. They do not damage the environment. Kyunki agar aise hi use karange, then we will take resort to pesticides. Theek hai, so pesticides are used on a very large scale to fight plant diseases. Aam taur pe kide mar dawaiyan bahut लार्ज स्केल से यूज की जाती हैं, बट दीज कैमिकल्स आर स्प्रेड ऑन क्रॉप प्लांट्स और यूज फॉर ट्रीटिंग सीड्स एंड सॉइल. हाउ एवर, देयर एक्सेसिव यूज कैन बी पॉइजनस टू मैनी प्लांट एंड एनिमल स्पीशीज. ए जड़े असं यूज करते हैं, दे कैन बी वेरी हार्मफुल एंड फैटल फॉर मैनी प्लांट्स एंड एनिमल स्पीशीज एंड इट डैमेजिज अवर एनवायरमेंट. इस करके बचियो, द पेस्टिसाइड्स शुड बी their use should be kept to the minimum, only bare minimum, and we should take preventive measures and biological control methods for preventing the crops. theek hai, aage chaliye, for protecting the crops, sorry. aakhri question aa gaya bachcho, question number 2, what factors may be responsible for losses of grains during storage? jadon bachcho silos de vich ya store houses de vich when the grains, excess grains are stored, then also you know some damage can take place. So can they, what factors may be responsible, what are the reasons for their damage?
So factors that may be responsible for losses of grains during storage are एक तो है बायोटिक फैक्टर्स, बायोटिक मैंने जैविक, ज्यादा सोर्स है कि लाइफ, ठीक है ना। सो फंगाई, एक तो फंगाई फंगस, वक् वक् किस्म की उल्लियाँ, इनसेक्ट्स, कीड़े मकौड़े, रोडेंट्स चूहे, माइट्स भी पब्बू होंगे निके निके, एंड बैक्टीरिया जीवाणु। सो ऑल दीज फंगाई, इनसेक्ट्स, रोडेंट्स, माइट्स एंड बैक्टीरिया, दे डैमेज ग्रेन्स वेन दे आर कैप्ट अंडर स्टोरेज, ठीक है। अगला है ए बायोटिक फैक्टर्स, ए बायोटिक लाइफलेस, मतलब कि जेडे कि फिजिकल फैक्टर्स है ने जिस लाइफ का कोई चक्कर नहीं है। सो ए बायोटिक फैक्टर्स जिदा इनएप्रोप्रिएट मॉइस्चर, बिकॉज ए मॉइस्चर एंड टेम्परेचर कंडीशन शुड बी कंड्यूसिव फॉर दी शेल्फ लाइफ ऑफ ग्रेन स्टोरेज। सो इनएप्रोप्रिएट मैंने विच इज नॉट अप्रोप्रिएट, मतलब कि दी टेम्परेचर इज नॉट अप्रोप्रिएट और दी मॉइस्चर कंटेंट इज नॉट अप्रोप्रिएट, इधर दी एयर एटमोसफियर इज टू ह्यूमिड और इट इज टू ड्राई। सो इनअप्रोप्रिएट मॉइस्चर एंड टेम्परेचर्स इन दी स्टोरेज स्पेस, दीज टू फैक्टर्स कैन ऑल्सो लीड टू डैमेज। सो वट कैन हैपन बिकॉज ऑफ दीज फैक्टर्स, दीज फैक्टर्स कॉज डीग्रेडेशन इन क्वालिटी। जो ग्रेन की क्वालिटी है मे बी विजिबली इट मे लुक ओके, बट वो क्वालिटी विच गिरावट आ जाती है, डीग्रेडेशन हो जाती है, लॉस इन वेट, मतलब कि दे कैन बिकम लाइटर, लॉस इन वेट, पुअर जर्मीनेबिलिटी, मतलब जिदा सीड्स दे मे फेल टू जर्मीनेट, वो फिर जर्मीनेट नहीं होते, पुंगरते नहीं है, एंड डिसकलरेशन ऑफ प्रोड्यूस, वह रंग जोड़ा है वो चेंज हो जाता है, सो दैट इज ऑल्सो सॉर्ट ऑफ डैमेज, एंड डिसकलरेशन ऑफ प्रोडक्ट प्रोड्यूस लीडिंग टू ह्यूज लॉसिस। तो सारा बच्चों जी मेहनत होंगी किसान की और सरकार ने भी इतने खर्चा किया होंगे स्टोरेज से। सो ऑल दीज फैक्टर्स दे लीड टू ह्यूज लॉसिस एंड केयर मस्ट बी टेकन अगेंस्ट बायोटिक फैक्टर्स एज वेल एज ए बायोटिक फैक्टर्स टू प्रिवेंट दी जी सारी मेहनत की होंगी टू प्रिवेंट दी ग्रेन्स फ्रॉम गेटिंग डैमेज। सो प्यारे विद्यार्थियों, दीज वर दी थ्री क्वेश्चंस फ्रॉम पेजेस 208 एंड 209 फ्रॉम योर चैप्टर, इन साइड द चैप्टर। सो कंटिन्यू स्टडिंग ऑन रेगुलर बेसिस इन अ डिसिप्लिन मैनर, एंड गुड बाय टिल द नेक्स्ट वीडियो। थोड़ा सारे का बहुत बहुत धन्यवाद, रब रखा, थैंक यू वेरी मच।